मैं आज पहुंचा हूँ अपने 4 नंबर हेड पे, मेरे गांव से 40 किलोमीटर दूर। तो ये राजकनाल नहर जो है, इसकी जितनी सड़कें बनती जा रही है, अंदर से फटती जा रही है, पानी थोड़ा होता जा रहा है। तो आपको दिखाता हूँ मैं जहाँ पहुँचा हूँ उस हेड का सीन। आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट दोस्तों को शेयर करें। ये जो ब्रिज है ना, भारतमाला रोड का है। ये अपने इंदिरा गांधी नहर के ऊपर बना हुआ है पुल। आपको हम दिखाते हैं। ये सामने इधर भारतमाला रोड दिख रही है, देख लो कैसा दिख रहा है। आपको पास में दिखाता हूँ, दिख रहा है, छोटा दिख रहा है, बहुत बड़ा है ये ब्रिज है। ये देखो इन्होंने ये बनाया है अपना खुद का, उसके ऊपर रख दिए बड़े बड़े गार्डर, कुछ इस तरह से दिखता है। देखो ये अपने इंदिरा गांधी नहर आ गई, ठीक, और उसके ऊपर ये भारतमाला का ब्रिज बना हुआ है। देखो ऊपर से जैसे ही गाड़ी गुजरती है साउंड आता है नीचे। ये देखें बड़ी नहर ये आ रही है, इसमें से इस हेड पे आके 2 हेड बनती हैं। एक तो ये हेड जो है ये वाली, और एक ये हेड। इसका अगली तरफ से मैं आपको सीन दिखाता हूँ। पानी की देखो स्पीड, देखो कितनी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा स्पीड है इसकी पानी की। अगली साइड में दिखाता हूँ आपको। यहाँ से कुछ इस तरह से दिखती है। ऊपर जो है कलर कर रहे हैं, अभी लगे हुए कलर करने के लिए। यहाँ से नहर को तैयार नहीं किया गया है, यहाँ जो है पहले जैसे बनी वैसे ही है। और ये देखें वहाँ सीमेंट के गट्टे लगाए हुए हैं, वो देखो ये सीमेंट के भर के गट्टे जो होते हैं ना, और मिट्टी के लगा हुए, टूट ना जाए, लकीज वगैरह होगी इसलिए। अब देखो कितना पानी कम हो गया, कितनी छोटी हो गई नहर। पीछे से दिखाता आ रहा हूँ मैं। ये देखें कुछ इस तरह से दिख रही है। यहाँ से पानी की स्पीड देखो, बहुत ज़्यादा स्पीड है पानी की। यहाँ से बहुत ज़्यादा स्पीड, पूरा बंद हुआ केली से। ये पानी का साउंड है बहुत ज़ोर का। ये देखें ऊपर जो है कलर कर रहे हैं, पूरा सिस्टम बढ़िया सा बना के, गिर ना जाए। अरे भाई साहब कैसे हो? बढ़िया है क्या? बढ़िया। तो सुनाई कम देता है इनको। कुछ इस तरह से दिखता है यहाँ से। ये भी हेड है एक, इसको बोलते हैं 16 सर की हेड। और एक इधर जो हेड है ये बंद हो गया है, पहले था ये चालू। इसको बंद करके लोग खेती करने लगे आगे इसके। काफ़ी बार क्या पानी ज़्यादा आ जाए तो इधर छोड़ भी सकते हैं ये, कुछ इस तरह से। देखो ये बंद हो गया है, तो अगर पानी ज़्यादा आता है तो इन खेतों में छोड़ देंगे पानी। ये देखो टिब्बे हैं बड़े बड़े, इनके बीच में से निकल रही है।